अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? ठीक हैं। अभी हम खोलने के लिए जा रहे हैं। मैं आपको दिखाता हूँ। सुबह सुबह का टाइम हो गया जी। सुबह सुबह तो नहीं, खैर ईद की वजह से थोड़ा सा लेट ही मैं उठा हूँ। और मुर्गियाँ देखें आप किस तरह सारी बेचैन हो रही हैं। ये देखें, ठहरो ठहरो देता हूँ अभी यार, मुझे ज़रा खोल लेना दो उधर भी। खोल रहा हूँ ठहर जी। ये देखें जी, सारी उधर चली गई हैं। एक मुर्गी हमारी कुड़क भी बैठी हुई है, उसको भी खोलता हूँ मैं ज़रा। वो भी ये देखें, ये भी पानी शानी पीने के लिए निकलना चाह रही है। और ये पेड़ भी, इसको भी खोलते हैं थोड़ी देर के लिए। अच्छा जी, अब सब बाहर हैं तो दरवाज़ा ज़रा बंद कर दें। ये मुझे लगता है तोतों का भी खाना जो है वो ख़त्म होने वाला है। ये अब इंतज़ार कर रहे होंगे सारे। ये देखें, ये भी बैठे हुए हैं, ये भी सारे बैठे हुए हैं खाने के लिए। और वो आगे भी। देखें, ये भी बिल्कुल इंतज़ार कर रहे हैं कि कुछ डालें। ये देखें, देखें, ये भी वेट कर रहे हैं कि कुछ डाला जाए। हट जाओ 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 हट जाओ। ये तकरीबन बाहर ही आ जाते हैं जब मैं डाल रहा होता हूँ तो। अच्छा जी, और इनका भी डाल देते हैं। ये लव बर्ड्स तो बस शर्माते ही रहते हैं। खत्म ही हो गया।
अच्छा जी, इनका हो गया। अब इनका पानी भी चेंज कर देते हैं। ये 2 खरगोश तो हमारे बंद कर दिए हमने। अब बस सबको खाना शाना डाल दिया, बंद करने लगा हूँ मैं। तीसरा ये फिर रहा है, देखें ये फिर रहा है, इसको अंदर चल लिया। आप भी खाएं। एक मिनट यार, 1 मिनट। एक मिनट यार, एक मिनट। ये देखें किस तरह खा रहे हैं सारे बच्चे। जिस तरह से इसमें 2 पेयर, 1 पेयर था, ये सारे उसी पेयर के बच्चे हैं। ये भी दिए इन्होंने माशाल्लाह बच्चे सारे। तो पानी भी डाल दो। ये देखें जी, मुर्गी हमारी खा पी के दोबारा देखें अंडों पर बैठ रही है अभी। इसको भी 10-15 दिन और लगेंगे, फिर हो सकता है कुछ बच्चे वगैरह निकाले। ये कुछ फैंसी और कुछ दूसरे बच्चे रखे हैं हमने इसके नीचे अंडे, तो देखते हैं क्या होता है। देखो सारी तैयार खड़ी में बाहर निकलने के लिए यार। अजान और भी रहती है। ये बाहर तरफ से आ गई है। ये तो अंदर बंद की भी थी हमने। ये कहाँ से आ गई? बस वो थोड़ा सा खुला होता है। इसके आगे तो हमने वो लगाई हुई थी। इसमें ये कहाँ से बाहर आ गई? यही तो इसने इसको बंद करो। आगे इसके ना ईंट लगा दो। ये दरवाजा से ना टूटा हुआ, ईंट लगाओ। ईंट लगा और आगे करो, बीच में करो ना, उधर से निकल आएगी अभी। चलो ये इसका ठीक करवाते हैं। सलाम अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? यार अंडे कितने दिए आज? 3-4 ही है। चलो उठाते हैं अभी आके। माशाल्लाह है।
कहाँ जा रही है ये बच्चे तो अंदर जा रही हैं और वो बाहर आ रही हैं। क्या चक्कर है ये? बच्चे ने घूमना फिरना नहीं है आज। हाँ भाई ये खरगोश ना देखना बाहर निकला, वो रैबिट बाहर निकला है, सब पकड़ना मुश्किल हो गया। शहतूत हमारे माशाल्लाह वाइट कलर के। दादा ये भी है छोटा सा। ध्यान गिरना नहीं अजान। आओ इधर देखते हैं यार, यहाँ पे शहतूत अजान आओ। चलो ये वाले ये वाला रेड वाला है। नहीं दिखाता हूँ। ये पकड़ो तू, ऊपर ऊपर यार, ऊपर अपने ऊपर देख। आपको नजर नहीं आ रहा। देखते हैं यहाँ पे थोड़ी सी घास भी तोड़ के ले जाएंगे। असल में आजकल ना खरगोशों की घास खत्म हो गई है। हाँ। ये ना ये बहुत पता है। कपड़े वाले ये देखो, ये खाने वाले नहीं लग रही है। ये कुछ इनको छोड़ो, ये नहीं खाते यार। और चलते हमारे फूल के ये लो। बारिश में लगेंगे तो पक्के हो जाएंगे, फिर अच्छा हो जाएगा। चला के दिखाओ ना ये भी है। ये देखो गाइस मुंह में डाल दो। अच्छी है। अच्छे हैं लेकिन अभी ज़्यादातर कच्चे ही हैं। ये ऊपर है, ऊपर है ना, यहाँ हाथ नहीं जाएगा। है ना, बेर हमारे कितने लगे हुए हैं इसमें। फल देखें, अभी कुछ कच्चा है ये इस साइड पे, और कुछ ये देखें यहाँ पे कुछ थोड़ा बहुत, ये देखें कुछ पका हुआ भी हुआ है। एक बेर तोड़ते हैं तो 10 गिरते हैं यहाँ पे। हमने प्राइस देखें तो फीड भी डाल दी है मुर्गे को, और घास डाला था रैबिट्स के लिए, लेकिन ये देखें ना मुर्गे ने कितना गंद मचा दिया यहाँ पे। लेकिन ये बस मुर्गे थोड़ा सा ये फीड वगैरह खा लें तो फिर मैं रैबिट्स को खोल देता हूँ। तो बाकी कल देखते हैं कि मुर्गियों ने अंडे कितने दिए।